नमस्कार फ्रेंड्स, मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ज़बरदस्त नुस्खा। जिनको पुराना नज़ला है आज वो खुश हो जाइए, उनका नज़ला ठीक हो जाएगा। सरसों का तेल आपके घर में ही मिल जाएगा, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, पर होना चाहिए प्योर। दोपहर से 2 बूंद लें और नाक में डाल लें। दोनों नोस्ट्रिल्स में 2-2 बूंदें डाल लें। ऐसा आप प्रतिदिन 3 बार करें। फिर देखिए आपका नज़ला कैसे छू मंतर हो जाता है। 10 दिन के बाद तो आप ये कहोगे ऐसा लग रहा है कि कभी हुआ ही नहीं था। और तो इसी के साथ दूसरी चीज़ और बताती हूँ, एक अणु तेल भी आता है मार्केट में, आयुर्वेदिक है, किसी भी कंपनी का ले लीजिए अणु तेल। अणु तेल लेके और उसको भी आप डाल सकते हैं अपने नाक में। कुछ लोगों को वहम होता है कि सरसों का तेल लगता है, लेकिन नहीं लगता। मेरा अनुभूत है, सरसों का तेल भी नहीं लगता, अणु तेल तो बेस्ट होता ही है। तो आप दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं, जो भी आपको कंफर्टेबल हो, प्योर मिल जाए। और 2-2 बूंद नाक में डालें प्रतिदिन। जब तक ठीक नहीं हो जाते डालते रहें। साथ में आप ऐसी दवाइयाँ ले सकते हैं जो रसायन टाइप हैं, जैसे आंवला चूर्ण लगातार सेवन करें, च्यवनप्राश लगातार सेवन कर सकते हैं। और भी कुछ बहुत सारी नज़ले की दवाइयाँ हैं जो आपको सूट करती है, सिर्फ ताकत के लिए, ताकि आपके ब्रेन को ताकत मिले, जैसे कि बादाम पाक है। ऐसी चीज़ें आप यूज कर सकते हैं। और वैसे तेल ही अकेला काम कर देगा, उसको यूज करें और लाभ उठाएं, करके देखें। और कमेंट्स में जिस जिसको फ़ायदा होता है कमेंट्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।